हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। देख सकते हो गाइस 12 वोल्ट 8 एम्पियर बैटरी के कुछ ऐसे 6 ठो पीस रहते हैं। देख सकते हो। मैं माइनस को अपने पास रख लूँगा और प्लस को फेंक दूंगा। गाइस ये मैंने बहुत सारे निकाल लिए हैं। गाइस इनसे बहुत ही अच्छी चीज़ बनाऊंगा। गाइस आज मेरा ग्लू गन खराब है, मल्टीमीटर भी खराब है, सोल्डिंग आयरन भी खराब हो चुका है, इसलिए मैं मार्केट जाता हूँ और देख सकते हो न्यू बाई कर लेता हूँ ग्लू गन, सोल्डिंग आयरन और गाइस एक मल्टीमीटर बाई कर लेता हूँ। आप देख ही सकते हो।